आज हम आपको बताएंगे एक ऐसी दवा के बारे में जो सूखी खांसी और गीली खांसी दोनों में रामबाण की तरह काम करता है। ये दवा आयुर्वेद सार संग्रह से लिया गया है, जो सीतोफलादि चूर्ण के नाम से मार्केट में मिलता है। ये कई कंपनियों का मिलता है, डाबर, सेवा सदन, वैद्यनाथ का भी मिल सकता है। इसकी मात्रा बड़ों में 3 से 4 ग्राम और बच्चों में 1 से 1.5 ग्राम ली जा सकती है शहद के साथ, और दिन में 2 बार इसका सेवन कर सकते हैं। एक और बात याद रखने की है कि इसको खाली पेट कभी नहीं लेना चाहिए, इससे गैस्ट्रिक की शिकायत हो सकती है। और ये निमोनिया में और ब्रोंकाइटिस में भी इससे बेनिफिट मिलता है, काफ़ी राहत मिलता है। तो आप इसका इस्तेमाल करिए और सर्दियों में सूखी खांसी और गीली खांसी से बचिए।